ये हमेशा खुला होता है। मैं अगर यहाँ से स्टार्ट करूँ तो मुझे कील मारने के लिए काफ़ी बेटर जो है वो इसमें स्पेस मिल जाता है। चला के मैं उसको भी होती थी वो यही काम अपना फिनिश कर देता था। एक दूसरी लोकेशन भी है, मैं आपको बताऊंगा अभी, वही बगल में है लोकेशन, क्योंकि उस पे भी कोई बोया ही पड़ा करता था। वहाँ भी वो लोकेशन अच्छी थी और यहाँ भी ये लोकेशन बहुत अच्छी है। इन पहाड़ों के बीच पड़ना सच में सुकून की बात है। और मेरे बगल में देखोगे तो यहाँ भी लोकेशन बहुत अच्छी है। पेड़ पौधे, बस पेड़ पौधे ही आपको मिलेंगे ज़्यादातर। हमने कुछ इतने सालों में इतने पेड़ पौधे यहाँ लगा लिए हैं कि आपको लोकेशन में